Okay, students, for unit 4th, I have recorded this video lecture for you. Alright, we'll be sharing the notes as well. Let's start with the discussion. And 4th unit in financial management in your course talks about the working capital. Alright, basic understanding you just need to have for the working capital. Capital, we have understood what capital is, okay, the money required by the business to function, right? Fixed capital, jo fixed hame chahiye hi chahiye hota hai. Working capital operations ko run karne ke liye, company ki working karne ke liye jo hame capital required hota hai, that is called the working capital. The basic various nature of working capital is also discussed in this module. It is used for the purchase of raw materials, wages, expenses. It changes constantly to keep the wheels of business moving. Obviously, aapka business ka jaise fluctuation hoga, uske hisab se jo hai fluctuations ke hisab se working capital ki needs change hoti rehti hain. ठीक है? It generates the element of cost, namely material wages expenses. आप जितने भी material wages expenses pay करते हो, ठीक है, labour को सबको, वो जो है working capital के through ही pay किया जाता है. इसके अंदर दो major concepts हैं, ठीक है. First one is gross working capital and the second one is net working capital. Gross working capital means the total of the current assets. Alright, gross working capital, as you can see here, it is stock plus debtors plus receivables plus cash. That means the current assets, total current assets. And whereas the net working capital here means when you are subtracting the current liabilities from current assets. That means current assets minus current liabilities. Alright, why there is a need for this working capital? Because it plays a very important role in the business. Okay, the major amount of money, the major chunk of money, it gets blocked in raw materials, work in progress, finished goods and with the customers also. Right, aapne kisi ko saman becha, theek hai, usne aapko abhi payment nahi kari. Wo aapko thode dino baad payment karega. To aapka paisa to atka hua hai. Right, to for that duration also you need money. ठीक है, तो वर्किंग कैपिटल की नीड्स ऐसी ही छोटी छोटी फैक्टर्स की वजह से अराइज होती है. ठीक है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है? इट हेल्प्स इन मेजरिंग द प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ एन एंटरप्राइज. ठीक है, कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी चेक करने के लिए या उसकी लिक्विडिटी भी चेक करने के लिए ये वर्किंग कैपिटल इज वेरी मच इंपॉर्टेंट. इन इट्स एब्सेंस देयर वुड बी नो प्रोडक्शन नो प्रॉफिट. ठीक है, वर्किंग कैपिटल नहीं होगा तो ना प्रोडक्शन होगी. ठीक है, प्रोडक्शन नहीं होगी तो सेल्स नहीं होगी, सेल्स नहीं होगी तो प्रॉफिट्स नहीं होंगे. ऑलराइट, विदाउट एडिक्वेट वर्किंग कैपिटल आल्सो द कंपनी कैन नॉट मीट इट्स शॉर्ट टर्म लायबिलिटीज. शॉर्ट टर्म लायबिलिटीज, शॉर्ट टर्म क्रेडिटर, शॉर्ट टर्म ट्रेड पेबल, शॉर्ट टर्म अकाउंट्स पेबल्स को पे करने के लिए भी आपको वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट होती है. ऑलराइट, ऐसे ही और भी इंपॉर्टेंसेस हैं, जस्ट रीड ऑल ऑफ देम एंड यू कैन गेट बैक टू मी इफ यू हैव एनी काइंड ऑफ डाउट्स. ऑलराइट, इसके बाद द नेक्स्ट टॉपिक दैट वी कम अप टू इज असेसमेंट एंड कंप्यूटेशन ऑफ वर्किंग कैपिटल. वर्किंग कैपिटल को निकालते कैसे हैं, निकालते कैसे हैं, निकालने से पहले कि हम असेस कैसे करेंगे वर्किंग कैपिटल को, कितना हमें चाहिए. अब वर्किंग कैपिटल की फिर फाइनेंसिंग भी होती है कि वर्किंग कैपिटल अगर हमें चाहिए तो उसको हम कहाँ कहाँ से रेस कर सकते हैं. ठीक है, तो इन केस ऑफ स्मॉल स्केल कंपनीज इंपॉर्टेंट फैक्टर्स जो होते हैं वर्किंग कैपिटल के रिक्वायरमेंट्स के लिए जानने के लिए वो है पहला सेल्स. ठीक है, लेंथ ऑफ ऑपरेटिंग साइकिल, लेंथ ऑफ ऑपरेटिंग साइकिल. थर्ड वन इज नेचर ऑफ बिजनेस एंड द फोर्थ इज टर्म्स ऑफ क्रेडिट. ऑलराइट, इनकी डिटेल्स में जब आप पढ़ोगे तो आपको ये समझ में आ जाएंगी वैसे चीजें, बट द मेजर थिंग इज यहाँ पे अंडरस्टैंड करने वाली वो है लेंथ ऑफ ऑपरेटिंग साइकिल. सेल्स क्लियर है, जितनी सेल्स होगी उसके हिसाब से हमारा जो है प्रोडक्शन होगा, उसके हिसाब से हमारी वर्किंग कैपिटल की नीड्स जनरेट होंगी. ठीक है, ऑपरेटिंग साइकिल, ऑपरेटिंग साइकिल आपने पढ़ी होगी, प्रोडक्ट लाइफ साइकिल, ऑपरेटिंग साइकिल. ये होती है साइकिल जिसमें कि कैश से आप दोबारा कैश पर कैसे आते हो. दैट मीन्स कैश से आपने रॉ मटेरियल परचेज किया, रॉ मटेरियल प्रोडक्शन में गया, प्रोडक्शन से वो वर्क इन प्रोग्रेस के गुड्स बने, वर्क इन प्रोग्रेस से वो फिनिश गुड्स में आए, फिनिश गुड्स की आपने फिर सेल करी, सेल करी तो सेल हो सकता है आपने कुछ क्रेडिट पे करी हो. ठीक है, तो उसका कैश जब आपके पास आ जाएगा तो कैश टू कैश की जो कन्वर्जन होती है,
ठीक है, उसको हम लेंथ ऑफ ऑपरेटिंग साइकिल बोलते हैं, उसको हम नंबर ऑफ डेज में कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, तो जिस कंपनी की ऑपरेटिंग साइकिल बड़ी होगी, ज्यादा दिन की होगी, उसको वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट भी ज्यादा होगी। ठीक है, थर्ड है आपका नेचर ऑफ बिजनेस। भाई बिजनेस का नेचर किस टाइप का है उस बात पे भी डिपेंड करेगा कि भाई आपको कितने वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट है। ठीक है, टर्म्स ऑफ क्रेडिट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने क्रेडिट के टर्म्स दूसरे के साथ क्या फिक्स करे हुए हैं? मान लीजिए आप सेल्स कर रहे हैं, ठीक है, आप सेल्स जो है बोल रहे हैं कि मैं 50% क्रेडिट पे दे रहा हूँ, 50% कैश में। ठीक है, तो क्या करेगा बंदा उस टाइम? 50% की तो आपको पेमेंट कर देगा, 50% क्रेडिट वो पे करेगा। अब क्रेडिट की टर्म्स भी डिफाइंड होंगी कि भाई ऐसा तो नहीं है ना कि आज मैंने परचेज कर लिया तो अब मैं 3 महीने बाद 6 महीने बाद अपने हिसाब से कभी भी पैसे दूं, ये तो चीज हो नहीं सकती। ठीक है ना, तो आप क्रेडिट के टर्म्स भी डिफाइन करते हो कि आज अगर आपने सेल करी है तो विद इन 1 month आई विल बी गेटिंग द रेस्ट ऑफ द मनी। ठीक है, तो आपके पास जब पैसा आएगा तो ये रोटेशन में जो चलता है ना पैसा, दैट इज वॉट वर्किंग कैपिटल एंड ऑपरेटिंग साइकिल एंड ऑल दीज थिंग्स आर। ठीक है, तो ये हैं आपके जो फैक्टर्स हैं जो आपके वर्किंग कैपिटल को डिफाइन करने में मदद करते हैं। ठीक है, इसके बाद हम आते हैं असेसमेंट ऑफ वर्किंग कैपिटल पे। असेसमेंट ऑफ वर्किंग कैपिटल पे करना, ठीक है, कैसे आप असेस करोगे? टोटल वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट इज इक्वल टू टोटल ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस इन द लास्ट ईयर डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ ऑपरेटिंग साइकिल्स इन दैट ईयर। ठीक है, आपके जितने भी लास्ट ईयर के एक्सपेंसेस थे ऑपरेशंस के, उसको आप डिवाइड करोगे नंबर ऑफ ऑपरेटिंग साइकिल्स इन द ईयर, मतलब कितनी बार कैश से कैश में पैसा कन्वर्ट हो रहा है, कितनी बार। ठीक है, हो सकता है वो साइकिल एक बार में जो है पूरी 1 महीने में कंप्लीट हो जाए। ठीक है, हो सकता है उसके बाद कई नेक्स्ट उसमें वो 2 महीने में, तो 1 साल में आपको जो है कितना टाइम लग रहा है, कितनी आप नंबर ऑफ साइकिल्स को आपके साल में आ रही है। ठीक है, उसको जब हम डिवाइड कर देंगे तो हमारा टोटल वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट कंपनी की आ जाएगी। ठीक है, इसके भी कई मेथड्स हैं कैलकुलेट करने के। द फर्स्ट वन इज परसेंटेज ऑफ सेल्स मेथड, एंड द सेकेंड इज रिग्रेशन एनालिसिस मेथड, थर्ड इज कैश फोरकास्टिंग मेथड, फोर्थ इज ऑपरेटिंग साइकिल मेथड। ठीक है, आप लोगों को इतना डिटेल में नहीं करना है, छोटे मोटे क्वेश्चन इसके करने हैं। ठीक है, प्रॉबेबली जब भी हम नेक्स्ट कॉलेज में मिलेंगे तो आई विल बी डिस्कसिंग दी न्यूमेरिकल पोर्शन विद यू, थ्योरेटिकल पोर्शन यू ट्राई टू अंडरस्टैंड इट फ्रॉम दीज नोट्स। ठीक है, नहीं समझ में आएगा, नहीं कवर अप होगा तो वी विल बी डिस्कसिंग इट। ऑल राइट, तो फर्स्ट वन इज परसेंटेज ऑफ सेल्स मेथड। ठीक है, इस वाले मेथड में एग्जाम्पल गिवन है आपको, इफ द सेल्स आर In 2007, it is 30 lakh. Working capital required was 6 lakh. The requirement of working capital for the year 2008 on the estimated sales of 40 lakh will be 8 lakh. That is 20% of 40 lakh. ठीक है, ये हमने कैसे कैलकुलेट करा? ऊपर वाला फॉर्मूला लगा के। ठीक है, या नहीं, इस वाले मेथड में हमने परसेंटेज ऑफ सेल्स, सेल्स का हमने एक परसेंटेज ले लिया कि इतना जो है 20% या 30% या 10% हमें सेल्स का परसेंटेज विल बी नीडेड एज वर्किंग कैपिटल। ठीक है, सेकेंड मेथड है आपका रिग्रेशन एनालिसिस, ये आपने स्टैटिस्टिक्स में भी पढ़ा हुआ है। ठीक है, दिस मेथड इज बेस्ड ऑन द स्टैटिस्टिकल टेक्निक ऑफ एस्टिमेटिंग और प्रिडिक्टिंग द अननोन वैल्यू ऑफ द डिपेंडेंट वेरिएबल फ्रॉम द नोन वैल्यू ऑफ द इंडिपेंडेंट वेरिएबल। ठीक है, ये रिलेशनशिप मेजर करेगा सेल्स एंड वर्किंग कैपिटल का इन द टर्म्स ऑफ ओरिजिनल यूनिट्स ऑफ द डेटा। ऑल राइट, तो इसके बेसिस पे आप फोकास्ट अपना वर्किंग कैपिटल का कर सकते हो। कैश फोकास्टिंग मेथड ये थ्योरेटिकल मेथड है, और लास्ट है ऑपरेटिंग साइकिल जो सबसे इंपॉर्टेंट है, कभी कभार इसमें से भी न्यूमेरिकल छोटा मोटा आ जाता है। ठीक है, तो इस वाले में वर्किंग कैपिटल कैसे हम निकालते हैं? वर्किंग कैपिटल इज कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड इनटू ऑपरेटिंग साइकिल अपॉन 365 और 360 डेज प्लस डिजायर्ड कैश बैलेंस। ठीक है, ये एक छोटा सा इलस्ट्रेशन है यहाँ पे, जिसको आप पढ़ के इस फॉर्मूले में फिट करके वर्किंग कैपिटल की एक्सपेक्टेड रिक्वायरमेंट आगे निकाल सकते हो। ठीक है, जस्ट गो थ्रू दीज ऑल राइट, एंड दीज काइंड ऑफ न्यूमेरिकल्स हम लोग इसने डिस्कस जरूर करेंगे क्लासेस जब ओपन होंगी। ठीक है, हम लोग आपके डाउट्स निकालने की कोशिश करेंगे, तो ये वीडियोस इसीलिए हैं जिससे कि आप थोड़ा बहुत जो भी टाइम दे पा रहे हो। ठीक है, तो
इससे आपको थोड़ा बहुत समझ में आ जाए थियोरेटिकल पोर्शन, न्यूमेरिकल्स वगैरह को हम विल ट्राई टू कवर अप, विल ट्राई टू एक्सप्लेन मोर एंड मोर व्हेन वी गेट बैक. ऑलराइट, ये तो थे दो टॉपिक्स. अब तीसरा इसमें है टाइप्स ऑफ वर्किंग कैपिटल. ठीक है, ये सब आपका थ्योरिटिकल पोर्शन है. टाइप्स में आ जाएगा पहला ग्रॉस वर्किंग कैपिटल, नेट वर्किंग कैपिटल जो हमने ऊपर भी डिस्कस किया. पॉजिटिव वर्किंग कैपिटल मींस इफ दी करंट एसेट्स आर मोर देन योर करंट लाइबिलिटीज. नेगेटिव मींस इफ दी करंट लाइबिलिटीज आर मोर देन दी करंट एसेट्स. परमानेंट वर्किंग कैपिटल, कैसा भी गंदे से गंदा सीजन हो, कैसा भी टाइम हो, कोई भी बंद हो, कुछ भी हो, आपको उतना वर्किंग कैपिटल लगेगा ही लगेगा, तो वो हो जाता है परमानेंट वर्किंग कैपिटल. ठीक है, टेम्पररी वर्किंग कैपिटल भाई परमानेंट के ऊपर जो अलग से फ्लक्चुएट हो रहा है हमारे मार्केट के हिसाब से, दैट इज कॉल्ड टेम्पररी वर्किंग कैपिटल. ठीक है, इस चार्ट से भी यू कैन अंडरस्टैंड कि वेरिएबल वर्किंग कैपिटल जो है वो फ्लक्चुएट हो रहा है ऊपर नीचे, बट परमानेंट वाला इज फिक्स्ड ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. ऑलराइट, वर्किंग कैपिटल का डिटर्मिनेंट्स क्या है? करंट एसेट्स, करंट एसेट्स की लिस्टिंग गिवन है. करंट लाइबिलिटीज की लिस्टिंग इसमें प्रॉपरली आपको गिवन है. तो बेसिकली आपको इसमें जो न्यूमेरिकल पोर्शन को कवर अप करना है, ये तो थ्योरेटिकल पार्ट हो गया, ये वाला द रिक्वायरमेंट ऑफ वर्किंग कैपिटल. ठीक है, इस वाले में से इसके न्यूमेरिकल्स आई विल बी सेंडिंग यू. ठीक है, आप उसको डिस्कस करो, आप उसको सॉल्व आउट करो. ठीक है, विल बी डिस्कसिंग इट लेटर. वैसे सिंपल है, कोई ज्यादा आपके उसमें टफ चीज इसकी है नहीं. ठीक है, जस्ट अंडरस्टैंड दी बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ वर्किंग कैपिटल, दैट मीन्स करंट एसेट्स माइनस करंट लाइबिलिटीज, नेट वर्किंग कैपिटल. ठीक है, जितना कंपनी को ऑपरेशंस में यूज करने के लिए पैसा चाहिए उसको हम बोलते हैं वर्किंग कैपिटल. ठीक है, कैपिटल आप समझते हो, वर्किंग मीन्स चलता हुआ. ठीक है, चलता हुआ पैसा. राइट, इससे बेसिक और मतलब किसी तरीके से समझाया नहीं जा सकता. ठीक है, तो ये तो था आपका मेजरली वर्किंग कैपिटल की यूनिट जो हम धीरे धीरे कवर अप करते हैं, बट क्योंकि छोटी छोटी वीडियोस के थ्रू हमें कवर अप करना है, तो वर्किंग कैपिटल का जस्ट यही है. ठीक है, इसके क्वेश्चंस पेपर में किस तरीके के आ सकते हैं वो आपको बाई नेक्स्ट वीक आई विल बी सेंडिंग यू. ठीक है, और क्वेश्चंस डिस्कस करना जब हम कॉलेज वापस आएंगे. ठीक है, और थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा प्लीज, क्योंकि दीज आर दी ओनली मीडियम्स राइट नाउ बाय विच वी कैन गिव यू वट एवर वी वॉन्ट टू डिलीवर. ऑल राइट, सो नेक्स्ट आपकी जो वीडियो होगी दैट विल बी फॉर यूनिट 5. आई विल बी सेंडिंग दिस एज दिस नोट्स वाली पूरी डॉक्यूमेंट फॉर यू. आई विल बी सेंडिंग दी क्वेश्चंस आल्सो एंड आई विल बी सेंडिंग दी ओल्ड क्वेश्चन पेपर्स वाले क्वेश्चंस आल्सो. ठीक है, प्रैक्टिस करना आपका काम है, घर पे बैठ के अब पढ़ना आपका काम है. ठीक है, दैट्स इट फॉर दिस. नेक्स्ट वाली जो वीडियो होगी दैट विल बी फॉर यूनिट 5. ठीक है, एनी क्वेरीज, एनी थिंग यू वॉन्ट टू डिस्कस, डिस्कस इट विद मी डायरेक्टली. आप मुझे कॉल कर लीजिए, आप मुझे व्हाट्सएप कर लीजिए, वीडियो कॉल कर सकते हैं किसी भी चीज के थ्रू. आई विल बी अवेलेबल फॉर यू. ओके, जस्ट ड्रॉप अ मैसेज फर्स्ट, तो आई विल बी अवेलेबल टू यू. ऑल राइट, बाय.